हम सबको इतना पता है कि जुकाम वायरस इसकी वजह से आता है, लेकिन यह आना की जरूरी है? वीडियो एंड तक देखो, सब समझ में आ जाएगा। पहले ये जान लो कि खांसी धूमपान, धूल मिट्टी और एलर्जीज की वजह से आती है। अगर धूल मिट्टी या बैक्टीरिया तुम्हारे नाक से होकर लंग्स में जाए तो तुम्हारी लंग्स उस बैक्टीरिया की वजह से जोर जोर से हवाएं छोड़ने लगती है, जिससे हम लोगों को खांसी आती है। लेकिन अगर कोई मच्छर तुम्हारे नाक में चल जाए तो तब क्या करोगे? तब वो बैक्टीरिया ये ट्राकिया नाम के पाइप में फंस जाएगी और तब तुम्हारी ब्रेन तुम्हारी लंग्स को सिग्नल भेजेगी। फिर तुम्हारी लंग्स बहुत ज्यादा हवा एब्जॉर्ब करेगी, जिसकी वजह से ये ढक्कन बंद हो जाएगी। फिर तुम्हारी बॉडी और लंग्स मिलकर एक बहुत बड़ा झटका देगी, जिसकी वजह से ये ढक्कन वापस से खुल जाएगी और उस बैक्टीरिया को बहुत दूर फेंकेगा, जिसके बाद तुम फिर से नॉर्मल परिस्थिति में आ जाओगे।